हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लोग बात करने आ रहे हैं लैंड फॉर्म मेड बाय रनिंग वाटर। मतलब जो पानी बहता हुआ होता है उससे लैंड फॉर्म्स कैसे बनती है। मतलब लैंड फॉर्म्स के रनिंग वाटर के थ्रू लैंड फॉर्म कैसे बनती है, आज हम उसको देखेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं द डेवलपमेंट ऑफ रिवर सिस्टम। द डेवलपमेंट ऑफ रिवर सिस्टम व्हेन रेन फॉल्स पार्ट ऑफ इट सिंक्स इनटू द ग्राउंड। मतलब जब बारिश होती है तो उसका कुछ पार्ट ज़मीन में, कुछ पार्ट अर्थ पे सोख लिया जाता है। सम इज एवेपोरेटेड बैक, और कुछ तो एवेपोरेट हो जाता है इनटू द एटमॉस्फेयर में, ठीक है। एंड रेस्ट रन ऑफ एज रिवुलेट्स, ब्रूक, स्ट्रीम्स एंड ट्रिब्यूटरी रिवर्स दैट फ्लोट डाउन टू द सी। और कुछ होता है जो बह जाता है, बह के कहाँ पहुँचता है, स्ट्रीम, ट्रिब्यूटरी और रिवर के रूप में जो ज़मीन पे बहता है, ठीक है, अर्थ पे। दिस रनिंग वाटर फॉर्म्स अ पोटेंट एजेंट फॉर डिन्यूडिंग द अर्थ सरफेस। अब यही रनिंग वाटर जो होता है वो डिन्यूडेशन का मेन एजेंट बनता है, जो ये रनिंग वाटर होता है। डिन्यूडेशन इज द जनरल, अब डिन्यूडेशन क्या होता है, डिन्यूडेशन इज द जनरल लोअरिंग ऑफ अर्थ सरफेस। लोअरिंग ऑफ अर्थ सरफेस आप तो समझ गए होंगे कि अर्थ को नीचे का तक कम करना, मतलब उसको बार बार इरोड करते रहना जिससे अर्थ का हाइट जो है, डेप्थ वो है बढ़ जाती है, ठीक है। उसके बाद दिस टेक्स प्लेस बिकॉज, और ये ऐसा क्यों होता है, क्योंकि सच एजेंट ऑफ इरोजन एज रिवर्स, ice, wind, waves bear away the rocks and transport the eroded debris to the lower land or right down to the sea। अब यही एजेंट और मेन एजेंट होते हैं वाटर के, कौन कौन से, आइस, विंड और वेव्स। ये रॉक्स को तोड़ते हैं, ये रॉक्स को तोड़ते हैं छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में, और वो किसके द्वारा ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, वो ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं रिवर के द्वारा, रिवर के द्वारा ट्रांसपोर्ट, रिवर वाटर के द्वारा ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। जो इरोडेड होते हैं डेब्रिस, वो कहाँ ट्रांसपोर्ट होते हैं, जहाँ लोअर लैंड होगी, जहाँ लोअर अर्थ होगा, वहाँ पे इसको ले जाके जमा कर देंगे, ठीक है। तो वो धीरे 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 जमा होते रहते हैं। इससे क्या होता है, इससे वहाँ एक मतलब कि कह सकते हैं कि एक लैंडफॉर्म, अलग तरह का एक लैंडफॉर्म फॉर्म हो जाता है इन्हीं डेब्रिस के थ्रू, हल्के छोटे और जो ये इरोडेड डेब्रिस होते हैं उसके थ्रू, ठीक। बट इरोजन कांट टेक प्लेस अनलेस द रॉक आर फर्स्ट वीकेंड और shattered by exposure to the elements। और इरोजन तब तक नहीं होता है जब तक कि रॉक्स कमज़ोर ना हो, तब तक इरोजन नहीं हो पाता है। रॉक्स कमज़ोर इन द सेंस जैसे कि अल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राई कंडीशन जो जनरेट होती है रॉक्स में, उसकी ऊपरी मतलब अपर सरफेस में, तो तब रॉक्स क्या होते हैं, रॉक्स इरोडेड होते हैं। शैटर्ड बाय एक्सपोजर टू द एलिमेंट, रेन, फ्रॉस्ट एंड विंड वेदर द रॉक्स so that they can be eroded more easily, unlike glaciers and snow which are confined to cold and temperate latitude, only efficient in desert। the effect of running water, अब क्या होता है, जैसे कि कोल्ड टेम्परेट लेटीट्यूड में जैसे कि जो रेन होती है और फ्रॉस्ट एक्शन होता है, वो केवल कोल्ड टेम्परे फ्रॉस्ट एक्शन से भी, फ्रॉस्ट इन द सेंस जैसे कि कोहरा वगैरह से या आइस वगैरह से जो रॉक फ्रेगमेंट्स होता है, रॉक इरोजन होता है, वो केवल कोल्डर एरियाज़ में ही होता है। लेकिन जो रनिंग वाटर का इफेक्ट होता है, जो रनिंग वाटर का इरोजन होता है, वो ऑल ओवर द ग्लोब होता है, वेयर वाटर इज, जहाँ कहीं भी वाटर प्रेजेंट है, ठीक है। इसलिए रनिंग वाटर को मोस्ट इम्पोर्टेंट डिन्यूडेशन एजेंट कहा गया है, ठीक। अब बात कर लेते हैं और आगे की, द सोर्स ऑफ रिवर मे बी अ स्प्रिंग। अब रिवर का सोर्स क्या हो सकता है, एक स्प्रिंग भी हो सकती है। स्प्रिंग इन द सेंस जैसे कि नेचुरल आउटफ्लो ऑफ द वाटर फ्रॉम द अर्थ सरफेस, अ लेक और अ मार्श, और लेक भी हो सकती है जैसे कि आर्टिफिशियल लेक या नेचुरल लेक, ये भी सकता है। अब मार्श ही मतलब कि जो दलदली ज़मीनें होती हैं वो, बट इट इज़ जनरली इन एन अपलैंड रीजन। लेकिन इसका मेन रीजन होता है क्या, अपलैंड रीजन, अर्थ से थोड़ा ऊपर और कुछ हाइट पे, जहाँ से ये
ओरिजिनेट होती है। वेयर प्रेसिपिटेशन इज हैवीएस्ट, जहाँ पे जो बारिश होती है बहुत ज़्यादा होती है। वेयर देयर इज अ स्लोप डाउन विच द रन्स ऑफ कैन फ्लो, और वह नीचे की तरफ बहता है जब बारिश होती है तब रन ऑफ हो जाता है। द अपलैंड, और उसी को हम लोग रिवर कहते हैं। द अपलैंड देयर फॉर फॉर्म द कैचमेंट एरियाज ऑफ रिवर, और जो ही वो जहाँ से ये रिवर्स ये स्ट्रीम निकलती है वहाँ एक कैचमेंट एरिया बन जाता है रिवर्स का। द क्रीस्ट ऑफ द माउंटेन इज द डिवाइड और वाटर शेड, अब माउंटेन की जो चोटियाँ होती हैं वो इसको डिवाइड करती हैं, इसको हम वाटर शेड कहते हैं, ठीक है। फ्रॉम विच स्ट्रीम फ्लो डाउन द स्लोप ऑन बोथ साइड टू बिगिन देयर जर्नी टू द ओशियंस। अब जो क्रीज होती है माउंटेन की जो चोटियाँ होती हैं, जैसे कि ये माउंटेन है और फिर यहाँ से ये भी माउंटेन है, तो ये क्या बन जाती है, ये एक डिवाइड बन जाती है, डिवाइड। तो वहीं से फिर ये रिवर इधर भी फ्लो कर सकती है और इधर भी फ्लो कर सकती है माउंटेन के, ठीक है। तो वही बताया गया। एंड द इनिशियल स्ट्रीम दैट एग्जिस्ट एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ द स्लोप इज कॉल्ड द कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम, और जो सबसे पहले वहाँ से स्ट्रीम निकलती है, जैसे कि ये माउंटेन है, यहाँ से जो सबसे पहले स्ट्रीम निकलेगी उसको हम लोग कहेंगे कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम, ठीक है। एज द कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम बियर्स डाउन द सर्फेस बाय डीपनिंग इट्स चैनल डाउनवर्ड, इट ज्वाइंड बाय सेवरल ट्रिब्यूटरीज आइदर ऑब्लिक्वली एट राइट एंगल डिपेंडिंग ऑन द अलाइनमेंट एंड डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस। अब मान लो कि कोई सबसे पहले एक निकली है ट्रिब्यूटरी या स्ट्रीम निकली है, उसमें बहुत सारी मतलब कि ट्रिब्यूटरियाँ आके जुड़ती हैं, और जो पहले निकली थी उसमें बहुत सारी जुड़ती हैं, तो जो बहुत सारी बाद में आके जुड़ती हैं उसको हम लोग कहते हैं ऑब्लिक्यूली जुड़ जाती हैं, उसको हम कहते हैं राइट एंगल ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। और जो मेन ट्रिब्यूटरी है उसको हम कहते हैं क्या, कॉन्सिक्वेंट स्ट्रीम, ठीक है। और उसके बाद if rocks are composed of homogeneous beds of uniform resistance to erosion, the tributary will join the main valley obliquely as insequent stream. In the stream, the drainage patterns to evolve will be tree-like structure, ठीक है। अब जैसे कि कोई जहाँ से रिवर निकल रही, कोई रॉक है, वहाँ से ये माउंटेन है, उसमें कोई रॉक होंगे, माउंटेन तो रॉक से मिलके बनता है, तो ये माउंटेन है और वो कई रॉक से ही मिलकर बना होगा, तो वहाँ से जो स्ट्रीम निकलेगी, अगर इस रॉक का बेड मतलब कि बेड इन द सेंस कॉम्पोजिशन ऑफ माउंटेन का, जो कंपोजिशन ऑफ माउंटेन का जो रॉक होगा वो होमोजीनस होगा। होमोजीनस इन द सेंस जैसे कि लेवलिंग ग्राउंड होगा, ज़्यादा मतलब कि क्या कहते हैं, अनइवन ग्राउंड नहीं होगा, तो वहाँ से स्ट्रीम जब निकलेगी तो वो एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर बनाएगी, ठीक है। ट्री लाइक स्ट्रक्चर इन द सेंस देख लीजिए, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इसका। जैसे देख लीजिए ये फिगर बना हुआ है, ये फिगर बना हुआ, इससे आप समझ सकते हैं। जैसे कि ये मान लो मैंने कहा था ये मेन स्ट्रीम है, अब ये मान लो यहाँ से निकली, ये क्या है, ये मान लो यहाँ से हम ऐसे लाइन खींच देते हैं, तो ये मान लो एक माउंटेन है, अब माउंटेन के क्रीज से ये निकल रही है, ये यहाँ से, इसकी यहाँ से मान लो यहाँ से जब हम दोनों तरफ से ऐसे करेंगे तो मान लो एक ये माउंटेन बन गया। अब माउंटेन की चोटी से ये निकल रही है ऐसे, और उसको आके, अब मैं मान लो पहले ये माउंटेन से निकली तो इसको आके ये ट्रिब्यूटरी इसको ज्वाइन की, तब ये कंप्लीट होगी, तो फिर ये इसको कहाँ से, राइट एंगल से ज्वाइन की, ठीक है। और ये भी राइट एंगल ट्रिब्यूटरी है, ये भी यहाँ से ज्वाइन की इसको, तो इसको हम क्या कहेंगे, इनसीक्वेंट। और लेकिन जो ये ज्वाइन की है इसको सबसे बाद में आके ये ज्वाइन की है, इसको इनसिक्वेंट कहेंगे, और जो इससे पहले इसको ज्वाइन की है उसको कहेंगे ऑब्लिक ट्रिब्यूटरी। तो ये बहुत सारी इससे मिलती रहती हैं, और स्टार्टिंग में इसकी देख लीजिए, आपको दिख रहा होगा फिगर में भी, स्टार्टिंग में इसकी जो बिड्थ होती है वो कम होती है, जो मेन ट्रिब्यूटरी है, लेकिन इसमें जब जुड़ती जाती है बहुत सारी ट्रिब्यूटरी तो इसकी बिड्थ क्या है, बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती है, और लास्ट में आते आते इसकी बिड्थ बढ़ जाती है, और जो वाटर की क्वांटिटी है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाती है स्टार्टिंग से कंपैरिजन करेंगे तो, ठीक है। अगर हम बात करें टीला स्ट्रक्चर की, मान लो कि ये कोई रॉक है, उसका जो बेड है वो यूनिफॉर्म क्या कहते हैं, होमोजीनस बेड है, तो क्या होगा, तो यूनिफॉर्म रेजिस्टेंस टू इरोजन, मतलब कि वो इरोजन को यूनिफॉर्मली रेजिस्ट करता है, तो क्या कहेंगे, देख लीजिए उसका पैटर्न क्या बनेगा, ट्री लाइक स्ट्रक्चर बनेगा उसमें, ठीक है। जैसे कि ये देख लीजिए, ये यहाँ से आई है मेन स्ट्रीम, और ये मान लीजिए ये भी एक रॉक ही है, ये माउंटेन है वहाँ से निकल रही, और इसको ये यहाँ से आके अगर होमोजेनियस बेड है तो फिर यहाँ से आके इसको ज्वाइन करेगी, ठीक है, वही है। तो the rocks are composed of homogeneous beds of uniform resistance to erosion. The tributaries will be join the main valley obliquely as insequent stream. जो इनसिक्वेंट स्ट्रीम जो इधर तरफ से आ रही थी, अभी मैंने आपको दिखाया ऐसे, जिसको जोड़ रही थी इनसिक्वेंट स्ट्रीम।
द ड्रेनेज पैटर्न, अब इसमें एक पैटर्न बन जाता है, उसको हम क्या कहेंगे, विल बी ट्री लाइक। ट्री लाइक मतलब कि मेन ब्रांच है, ट्री की होती है और उससे बहुत सारी ये निकलती हैं शाखाएं। तो कुछ उस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देगा अगर हम लोग टॉप से देखेंगे तो उसका जो टॉप व्यू होगा। अपीयरेंस देयर इज देयरफॉर डिस्क्राइब्स डेंड्रिक ड्रेनेज। द ड्रेनेज पैटर्न सो इवॉल्व विल बी ट्री लाइक इन अपीयरेंस एंड इज देयरफॉर डिस्क्राइब्स डेंड्रिक ड्रेनेज आफ्टर ग्रीक वर्ड। और ये डेंड्रिक मीन्स ये भी ट्री लाइक स्ट्रक्चर ही होता है, इसको ग्रीक वर्ड में कहते हैं डेंड्रिक। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम मैकेनिज्म की। ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ ह्यूमिड इरोजन देख लीजिए। ह्यूमिड इरोजन कवर्स द एंटायर स्कोप ऑफ स्कल्पचरिंग। ह्यूमिड इरोजन covers the entire scope of sculpturing, effect of running water from the action of rain water to that of rivers। अब मैकेनिज्म ऑफ ह्यूमिड इरोजन में सब कुछ कवर हो जाता है। क्या क्या कवर हो जाता है? इंटायर, जैसे कि स्कोप ऑफ स्कल्पचरिंग, और जो रॉक होते हैं उसको स्कल्पचरिंग का पूरा मतलब कि इसमें कवर हो जाता है। और रनिंग वाटर क्या इफेक्ट होता है रॉक्स के ऊपर, वो सब कुछ इसमें कवर होता है। मास मूवमेंट ऑफ अर्थ एंड वेदर्ड मटेरियल ऑन हिल स्लोप। मास मूवमेंट इन द सेंस बहुत सारी मतलब इरोडेड मटेरियल बहुत सारा वो मूव करता है नीचे की ओर, ऊपर से नीचे की ओर। ऊपर कहाँ मतलब कि माउंटेन से इरोड होके, और जो हिली एरिया होते हैं वहाँ से इरोड होके प्लेन एरिया में जाना, उसको कहते हैं मास मूवमेंट ऑफ अर्थ। वेदर्ड मटेरियल ऑन हिल स्लोप डाउन टू वैली। ठीक है, जो मैंने बोला वही लिखा है। ठीक, आर मेनली ड्यू टू द lubricating action of water which allows a mass of material to move under gravity। अब ग्रेविटी के थ्रू ही वो मूव करेगा अंडर द lubricating action। दिस इज particularly acute where the slopes are steep। और जहाँ स्लोप बहुत ही मतलब हाई होता है उसको कहते हैं क्या, स्टीप स्लोप होता है। और ये वहाँ जनरली होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा स्लोप होगा उतनी तेज़ी से जो, जैसे कि मान लो कि एक ये स्लोप है और एक ये स्लोप है, तो इसको स्टीप स्लोप बोलेंगे। और जितना ज़्यादा स्लोप होगा उतनी जल्दी मास मूवमेंट होगा। ठीक है, दिस पर्टिकुलरली acute where the slope are steep। the slow movement of soil down a hill slope is called soil creep। लेकिन जहाँ स्लोप कम होगा मतलब कम स्लोप होगा तो वहाँ पे क्या करेगी, वहाँ पे सॉइल धीरे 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 डाउन करेगी नीचे की ओर, तो उसको हम क्या कहेंगे, सॉइल क्रीप। अब क्रीप का मतलब होता है जैसे कि लंबे समय से किसी चीज़ में बियर एंड टियर आ जाना, लंबे समय से वो धीरे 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 घिसती रहती है तो उसको उसमें बियर एंड टियर आ जाते हैं। जैसे कि मान लो सपोज करो कोई साइकिल का टायर है, तो हम जो यूज़ करते हैं वो बहुत दिन से चलती रहती तो उसका टायर धीरे धीरे मतलब टाइम लेता है तब खराब होता है, एकदम से नहीं घिस जाता है, तो उसको हम लोग क्रीप कहते हैं उस प्रोसेस को। तो वही यहाँ भी होता है, जैसे कि जो सॉइल का मूवमेंट होता है वो स्लोप से धीरे धीरे नीचे की ओर मूव करता है, बिल्कुल स्लोली स्लोली, मतलब कि लगभग उसमें लॉन्ग टाइम लग जाएगा, तो उसको हम कहते हैं सॉइल क्रीप। लेकिन जो जल्दी जल्दी होता है उसको कहते हैं हम क्या, मास मूवमेंट, जो कि a more sudden movement due to the lubricating effect और रेन वाटर में कॉज। अब लुब्रिकेटिंग इफेक्ट मतलब कि वही, ये लुब्रिकेटिंग क्या होता है, जो एक ग्लॉसी सा इफेक्ट ग्लॉसी सा सॉइल बन जाता है उसमें, मतलब कि वाटर वगैरह भी ऐड होता है तो वो एज ए फ्लूइड काम करता है। ठीक है, जो इरोडेड मटेरियल तो वो जल्दी स्लाइड होता है, वाइड स्प्रेड लैंड स्लाइड, जिसको और जो बाद में लैंड स्लाइड का रूप ले लेता है जब वो फाइनली ज़मीन पे आता है। तो इन माउंटेनियस डिस्ट्रिक्ट वेयर द रोड्स एंड रेलवे ट्रैक आर कट थ्रू स्टीप साइडेड वैली, लैंड स्लाइड में ऑब्स्ट्रक्ट रेलवे। और यही कारण होता है जैसे कि माउंटेन में जो रोड वगैरह बनाई जाती है काट के, तो वहाँ लैंडस्लाइड क्यों ज़्यादा, इसीलिए ज़्यादा होती है क्योंकि उसका जो लुब्रिकेटिंग इफेक्ट है वो बढ़ जाता है और मास मूवमेंट ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ जो ग्रेविटी होती है, जो हैंगिंग हो जाता है रोड, वहाँ की ग्रेविटी होती है, तो ऊपर जो ऊपर मतलब मान लो कि ये चलो ये मान लो ये माउंटेन है, उसको काट के ये रोड बना दी, तो क्या होगा, यहाँ वाला फोर्स ज़्यादा है, यहाँ कम है, उसको सपोर्ट नहीं मिलेगा, तो क्या होगा, मास मूवमेंट होगा, लैंडस्लाइड। तो मास मूवमेंट होगा किसका, इरोडेड मटेरियल का। तो मास मूवमेंट होगा तब यहाँ से वो स्टीप स्लोप होता है, तब यहाँ से वो क्या होगा, लैंडस्लाइड होगा। लैंडस्लाइड इन द सेंस जैसे कि इरोडेड मटेरियल बहुत सारे हैं, डेब्रिस इन द फॉर्म ऑफ सॉइल, अचानक से यहाँ से, वो अचानक नहीं होता, वो हमको लगता है अचानक, लेकिन वो धीरे धीरे कई सालों से हो रहा होता है, फिर अचानक से वो गिरता है, डाउन डाउन टू अर्थ आता है, तब हमको लगता है कि लैंडस्लाइड हुआ। ठीक है,
चलिए आज के लिए इतना ही। कल हम लोग देखेंगे द प्रोसेस ऑफ रिवर एक्शन। रिवर एक्शन इन द सेंस कि जब कोई रिवर बनती है और वो माउंटेन से, जैसे कि ये माउंटेन यहाँ से जब कोई रिवर बन के निकलती है, उस प्रोसेस से लेके और वो प्लेन एरिया में जाती है, वहाँ से निकल के प्लेन एरिया, पूरा प्रोसेस क्या होता है, कैसे रिवर बनती है, और वहाँ से लेके प्लेन एरिया तक क्या क्या चेंजेस होते हैं रिवर में, और क्या क्या मतलब कि प्रोसेस होता है, कौन कौन से नेचुरल फिनोमिना बनते हैं, वो सब कुछ डिस्कस करेंगे हम इसमें, ठीक है, द प्रोसेस ऑफ रिवर एक्शन में। लेकिन वो हम लोग करेंगे कल। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। थैंक यू।